भाई सर्दी में हर चीज का साउंड कुछ ज्यादा ही सुनाई देता है, जैसे कि कुत्ते के भौंकने की आवाज, मच्छर की आवाज। जब सारी वीडियो साउंड इफेक्ट के साथ यही सुना दोगे फिर ये वीडियो क्या देखेंगे? भाई आप लोग वीडियो देखें, मैं जब तक भाई को बताता हूँ इंट्रो कैसे देते हैं। हमसे तो बोलो, यहीं खड़ा हूँ भाई मैं। तो भाई सर्दी हो रही है ना, इस वजह से आवाज गूंज रही है। चलो अभी निकलो। यार चप्पल सिलाई वाला, चप्पल सिलाई करने वाला, चप्पल सिलाई वाला, चप्पल सिलाई करने वाला। 3 डब्बे वाले, भूसी टुकड़े वाले, पुराना सामान लेने वाले। 3 डब्बे वाले, भूसी टुकड़े वाले। गोलगप्पे वाला चोरी करना जुर्म है प्यारे, मेहनत करके खाना सूखी सूखी खाकर भैया लंबी तान के सोना, रे भैया लंबी तान के सोना। अबे यार ये सब कुछ रात में क्यों याद आता है? अबे क्या हो गया भाई टाइम देख रहे हो क्या हो रहा है? भाई? रात के 2 बज रहे हैं। बे यार वैसे ही मुझे नींद नहीं आ रही और ये तुम्हारी ऊपर से ई की वजह से ना मेरी और नींद हराम हो गई है। अबे भाई हिलने वाली कुर्सी पे बैठा हूँ ना, और जब कुर्सी हिलेगी तो आवाज भी आएगी। बे भाई तो सुबह बैठ के जितना हिलना हो हिल लेना यार, अभी तो जाके सो जाओ। अबे जाना, सो जा, नहीं हिला रहा। और बॉस खाना कैसा लगा आपको? भाई देखो, मैं तो सच ही बोलता हूँ और सच के सिवा कुछ नहीं बोलता। खाना बेहतरीन था, मजा आ गया भाई। बॉस सर्दियों की रातें हैं, क्यों ना गर्मा गर्म मूंगफली और गजक हो जाए। अरे नहीं भाई, बस पेट फुल हो गया है। अरे बॉस तकल्लुफ मत कीजिए, इसे अपना ही घर समझिए। अच्छा, अपना घर समझूं? तो फिर एक काम करे, जाके घर की फाइल ले आए, हाथों हाथ नाम पे कर लेते हैं। जी बॉस। अरे भाई मजाक कर रहा था यार, तुम लोग तो सीरियस हो जाते हो। मूंगफली और गजक ना ले लेते हैं भाई, और उसमें क्या है। वाह भाई, गुड़ वाली है गजक है। अबे ये बॉस कैसे जंगलियों की तरह खा रहे हैं? अबे ऐसा लगता है इनकी बीवी इनको घर में खाना नहीं देती। हाँ भाई, क्या बातें हो रही हैं? वो बॉस, मैं ये कह रहा था कि बड़ी बात है कि बॉस हमारे गरीब खाने में तशरीफ ले आए। और आप क्या कह रहे थे? बॉस मैं ये कह रहा था कि आप आए, आपने हमें इतनी इज्जत बख्शी, और वैसे आज आप बहुत हैंडसम लग रहे हैं। नहीं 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 नहीं, ये तो नहीं कह रहे थे तुम कह रहे थे कि बॉस को देखो कैसे जंगलियों की तरह खाना खा रहे हैं, और तुम कह रहे थे कि बॉस की बीवी शायद उनको खाना नहीं देती। अब मैं भी एक बात बोलता हूँ, यू बोथ आर फायर्ड। जी बॉस। और ये मजाक बिल्कुल भी नहीं है बेटा, ये सर्दियां हैं सर्दियां, इसमें सरगोशियों की आवाज भी सुनाई देती है। एक मूंगफली खा लूं फिर निकलता हूं मैं। अरे ये बात बेटा, हर जगह फायरिंग हो रही है, मुझे लगता है डाकुओं ने हमला कर दिया। एक काम करो, मेरे साथ नीचे चलो, जल्दी आओ। अरे अब्बू घर में कोई डाकू नहीं घुसे हैं। तो फिर? अरे मैं फ्री फायर खेल रहा हूँ, ये गन शॉट की आवाज है। फ्री फायर? जब देखो फ्री फायर खेलते रहते हो तुम। अरे अब्बू आपको पता है फ्री फायर ने न्यू एक्साइटिंग अल्पाइन मैप रिलीज किया है, जिसके 4 की जोन्स हैं: स्नोफॉल, वेंटेज विद सम स्नो पार्ट्स,
इसका मतलब ये है कि प्लेयर्स के लिए और ज्यादा छुपने की जगह है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। जब भी तुम्हारी माँ से फट्टा होगा ना, मैं वहीं जाके छुप जाऊंगा। अब्बू एक और बात, मैजिक क्यूब वापस आ चुका है और 1 जनवरी को फ्री फायर लॉग इन करें और मैच ड्रॉप के बाद मैजिक क्यूब के फ्रेगमेंट्स हासिल करें। नहीं करो यार। और अब्बा अगर आप फ्री फायर 1 जनवरी को लॉग इन करेंगे तो आप येटी पैड भी जीत सकते हैं, जिससे हर 150 सेकंड के बाद 15% बचने के चांसेस हैं। तो इसका मतलब आप देर तक टिक सकते हैं। यही नहीं, अभी और सुनिए, फ्री फायर ने न्यू एज स्पेशल इंटरफेस रिलीज कर दिया है। अगर आप डेली सप्लायरंस और बहुत सारे मिशन करेंगे तो आपको मेल बंडल, फीमेल बंडल, मिस्टर वैगर स्किन, M60 गन स्किन और बैकपैक भी मिल सकता है। ठीक है वो सब बातें, लेकिन अपने मोबाइल का वॉल्यूम ना थोड़ा कम करो। अभी तुम्हारी फायरिंग से ना मुझे किडनी में हार्ट अटैक हो जाता। सारा मैच तो हरवा ही दिया, अब क्या खेलूं। दूसरा मैच स्टार्ट करता हूँ। A for apple. B for बड़ा एप्पल. C for छोटा एप्पल. D for दो एप्पल. यार आशिर क्या कर रहे हो यार, एक तो वैसे ही सर्दी हो रही है और तुम्हारी ऊपर से खचड़ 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 लगाई हुई है तुमने। भाई पढ़ रहा हूँ। ओ भाई पढ़ रहे हो तो क्या जिंदगी पे एहसान कर रहे हो हमारी? जाओ जाके दूसरे कमरे में पढ़ो। भाई आप भी तो आराम से बोलो, आपकी भी तो आवाज गूंज रही है। शुक्र करो अभी सिर्फ गूंज रहा हूँ, बरसना शुरू कर दिए ना तो अच्छा नहीं होगा तुम्हारे साथ। जाओ जाके दूसरे कमरे में पढ़ो। अच्छा ना, जा रहा हूँ, पढ़ने भी नहीं देता कोई। अब तूने शोर मचाया ना, तोड़ के फेंक दूंगा। यार भाई इतने दिन हो गए, हम कब मुलाकात कर रहे हैं? हाँ हाँ सनाउल्लाह, इंशाल्लाह तरतीब बनाते हैं। और कब तरतीब बनाएंगे आप, और बताइए कहाँ मिलेंगे हम? इस बार हम एक काम करेंगे, आइसक्रीम पार्लर पे मीटिंग कर लेंगे, वहाँ पे आइसक्रीम भी खा लेंगे, बिजनेस मीटिंग भी हो जाएगी। अरे नहीं नहीं, आपको पता है ना पिछली दफा भी छापा पड़ गया था। अरे उसकी टेंशन मत लो तुम। अच्छा ये बताए अभी आप कहाँ पर हैं? सनाउल्लाह, इस वक्त मैं घर पर हूँ। भैया आप ये मुझे सनाउल्लाह क्यों बोल रहे हैं? मेरा नाम तो सना है ना। हाँ हाँ, वालिद साहब के साथ ही बैठा हूँ। असल में मैं वालिद साहब के साथ ही होता हूँ और इंशाल्लाह जिंदगी भर वालिद साहब के साथ ही रहूंगा। अच्छा ठीक है। अच्छा सुने, हाँ बोलो। आई लव यू। हाँ हाँ ठीक है ठीक है। भाई क्या ठीक है आई लव यू तो बोले ना। हाँ इंशाल्लाह जब मिलेंगे ना, मुलाकात करेंगे तो डिस्कशन कर लेंगे ये वाली। भाई आई लव यू तो बोले, मुझे कुछ नहीं पता। हाँ मिलेंगे तो कर लेंगे ना ये डिस्कशन। बेटा आई लव यू टू बोल दो। जी अब्बू। किससे बात कर रहे हो ये तुम? अब्बू मेरे ऑफिस का दोस्त है सनाउल्लाह। का है या की है? अब्बू कैसी बातें कर रहे हैं, सनाउल्लाह है तो का होगा ना। बेटा सनाउल्लाह नहीं है, बल्कि सिर्फ सना है। क्या मतलब? मतलब ये है, ये जो तूने कान में फुंतलू घुसाए हुए हैं ना, इनकी आवाज मुझ तक आ रही है, क्योंकि ये सर्दी का मौसम, ये मुक्कों की बारिश, आई लव यू टू बोलने ना। तेरी ऐसी की तैसी मीटिंग करेगा तू? अबे यार ये नलका किसने खुला छोड़ दिया? कोशिश की कि तुझे साइलेंट निकाल दूं, मगर तुझे तो शोर मचाने का शौक है। अब किस मुंह से जाऊंगा बाहर?
गंदी औलाद, न मजा न स्वाद। पादू अबे तेरी तो ऐसे अबे क्या कर रहे हो, लड़ लड़ के मर जाओ खबीसो। फ्री फायर डाउनलोड करें और एक्सपीरियंस करें न्यू एक्साइटिंग अल्पाइन मैप और स्पेशल इंटरफेस, और जीते बहुत सारे इनाम, यानी कि मेल बंडल्स, फीमेल बंडल्स, मिस्टर वैगर स्किन, M60 गन स्किन और बहुत कुछ। और मैजिक क्यूब भी वापस आ चुका है। 1 जनवरी को फ्री फायर लॉगिन करें और इसे कलेक्ट करें।